Good morning, students. Today in English we will do new words of the poem Bird Talk. You have already read this poem and I have already explained this poem to you. Okay. Now today we will do the new words of this poem. First word is talk. TALK talk means बातें करना, बातचीत करना. सेकेंड वर्ड इज गार्डन. GARDEN गार्डन मतलब बाग बगीचा जहाँ पे फूल होते हैं. थर्ड इज पीपल. PEOPLE पीपल मतलब लोग. फोर्थ ग्रो. GROW ग्रो. ग्रो मीन्स बढ़ना. फिफ्थ फेदर. FEATHERS फेदर. फेदर मीन्स पंख, जो बर्ड के पंख होते हैं ना उनको बोलते हैं. सिक्स बीटल्स. BEETLES बीटल्स मतलब छोटे छोटे कीड़े मकोड़े जो होते हैं उनको हम बोलते हैं बीटल्स. नेक्स्ट इज विंग्स. WING विंग्स मतलब पर, पंख, जिससे बर्ड्स जो होती हैं वो फ्लाई करती हैं. नेक्स्ट इज सिटिंग. SITTING सिटिंग मतलब बैठना. वायर. WIRES वायर्स मतलब तार. 10 फनी. FUNNY फनी मतलब मज़ेदार. 11 वे. WAY वे मतलब रास्ता या फिर कोई तरीका. 12 थिंग्स. THINGS थिंग्स मतलब वस्तु, कोई भी चीज़. तो व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू लर्न एंड राइट these words in your notebook. Okay. First, talk, garden, people, grow, feather, beetles, wings, sitting, wires, funny, way, and last one is things. Okay.